आज बात करते हैं इंदौर से हावड़ा जाने के लिए डायरेक्ट ट्रेन की। तो इंदौर से हावड़ा जाने के लिए एक ही डायरेक्ट ट्रेन है जो कि मंगलवार, गुरुवार और शनिवार को रात को 11:30 बजे निकलकर अगले 31 घंटे बाद सुबह 6:55 पर हावड़ा स्टेशन पहुंचती है। उस ट्रेन का नाम है इंदौर हावड़ा शिप्रा एक्सप्रेस, सुपरफास्ट एक्सप्रेस है। इसका रूट इंदौर से देवास, उज्जैन, भोपाल, बीना, कटनी जंक्शन, उधर प्रयागराज, मिर्ज़ापुर, सासाराम होते हुए, गया जंक्शन होते हुए हावड़ा तक का सफ़र तय करती है। यह गाड़ी हफ्ते में 3 दिन ही चलती है, मंगलवार, गुरुवार और शनिवार। सुपरफास्ट एक्सप्रेस है। ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें।